सभी को नमस्कार। मैं नेहा बिष्ट, मैं असली पीएस वेलनेस की डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। हमारे सर हरिद्वार में बहुत जबरदस्त रिजल्ट आया है अस्थमा का। ये सर है मिस्टर डॉक्टर धामी सर। इनको हमने एलर्जी का प्रोडक्ट दिए थे। इनके अभी करीब करीब इनकी बीमारी समाप्त हो गई है। अभी ज्यादा इनसे ज्यादा जानकारी सर आप बताइए सर। हाँ, नमस्कार। अ, मैं डॉक्टर भाई बोल रहा हूँ। मैं पिछले एक साल से बीमार पड़ गया था। सांस लेने में बड़ी दिक्कत थी, कफ भी था और चलने में बड़ी दिक्कत थी, महसूस करता था। जब से मैंने इन दवाइयों को का सेवन किया है, मुझे बहुत फायदा हुआ है। कफ करीब समाप्त हो चुका है। चलने में मुझे कोई परेशानी नहीं है और महसूस करता हूँ कि मुझ में कुछ बरकत आ गई है। इस बीच आप लोगों से संपर्क स्थापित हुआ और आयुर्वेदिक दवाओं का मैंने सेवन किया है। मुझे बरकत आ गई है और वास्तव में मुझे इससे फायदा हुआ है। मैं सब लोगों से निवेदन करूंगा कि जिनकी उम्र 65 साल से ऊपर है और कोई परेशानी हो रही है, तो अवश्य आप लोगों से संपर्क स्थापित करें और इन दवाओं का सेवन करें, ताकि आप अपनी जिंदगी में स्वस्थ महसूस करें अपने को। इन दवाओं का वास्तविक प्रभाव मिलेगा और इस संबंध में बहुत फायदा होता है इससे। और इम्यूनो का रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, तो इससे बहुत फायदा हुआ है। ये ये एलर्जी का है। जिस तरह की कोई एलर्जी हो रही हो, आप उस इसका सेवन करें। मैं इसका सेवन पिछले 3 महीने से कर रहा हूँ और बहुत फायदा इससे मुझे हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद संजीव सर का। ये हमारी तनुजा मैडम है, इनके माध्यम से ये सर मिले थे और आज सर बिल्कुल करीब करीब ठीक हो गए। बहुत बहुत धन्यवाद।